हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन टू ऑल ऑफ यू। सो गाइस, मैं वरुण एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं मेरे इस चैनल पर। सो गाइस, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक एग्जाम की। ये बेसिकली यूपी का एग्जाम है जिसको बोलते हैं यूपी ट्रिपल एससी। ओके, अब ये जो यूपी ट्रिपल एससी है, इसमें कई सारे डिपार्टमेंट्स का एग्जाम एक ही बार में ले लिया जाता है। ओके, जैसे कि एसएससी की बात करें तो एसएससी एक ही एग्जाम से कई सारे डिपार्टमेंट्स में रिक्रूटमेंट करता है। जैसे इंटेलिजेंस ब्यूरो में करता है, एनआईए में करता है, विजिलेंस में करता है, इनकम टैक्स में करता है, उसी तरीके से यहाँ पर भी है यूपी में स्टेट लेवल पर। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने भी ये फॉर्म नहीं भरे हैं तो आप लोग ये फॉर्म जरूर भर दो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस एग्जाम में कंपटीशन बहुत कम होता है और कैसे इस एग्जाम को आप क्वालिफाई करोगे, क्योंकि ये एग्जाम मैंने 2 बार निकाला हुआ है। ओके, तो बहुत ही आराम से एग्जाम आप क्वालिफाई कर जाओगे, लेकिन सबसे पहले आप डेट का ध्यान दो। सिर्फ और सिर्फ 20 तारीख तक का आपके पास टाइम है। इसको तुरंत जल्द से जल्द आप ये फॉर्म फिल कर दो। बहुत ज्यादा महंगा फॉर्म भी नहीं है, 185 रुपए का फॉर्म है। बाकी फीसेस भी आप लोग देख सकते हो। और हाँ, ध्यान रहे, जो लोग एग्जाम का ये फॉर्म फिल कर चुके हैं, अगर कोई भी करेक्शन करना हो तो 27 तारीख इसकी लास्ट डेट है। ओके, तो पहली चीज तो हो गई कि फॉर्म आपने फिल कर लिया। एज लिमिट वगैरह यहाँ पर आपको सारी दिख रही है। ये मैंने स्क्रीनशॉट सरकारी रिजल्ट.com से लगाया हुआ है, क्योंकि ये अथेंटिक मेरे को दिखता है। और अभी मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर भी बात करूंगा। ओके, तो यहाँ पर कुछ चीजों पर मैं सबसे पहले आपकी नजर डालना चाहता हूँ। टोटल वैकेंसीज 1186 हैं, ये आप जान लो। ठीक है, जूनियर असिस्टेंट 10+2 की ये वैकेंसीज हैं। यहाँ पर एक चीज आपको और ध्यान रखनी है, ट्रिपल सी का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। ओके, और साथ ही साथ ट्रिपल सी का डिप्लोमा उनके पास ना हो तो चलेगा जिनके पास बीसीए, एमसीए और टेक्निकल, जिनके पास कंप्यूटर टेक्निकल डिग्रीज हैं, उन्हें ट्रिपल सी की जरूरत नहीं है। एक चीज यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है, फेज 1 में तो आपका रिटन एग्जाम होगा, फेज 2 में आपका स्किल टेस्ट होगा। ये टाइपिंग टेस्ट होगा जिसमें आपको हिंदी और इंग्लिश, इन दोनों में टाइपिंग चाहिए। हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट चाहिए और इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट चाहिए। तो ये तो बात हो गई कोर की। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाके देख सकते हो, और या फिर आपको सरकारी रिजल्ट.com पर भी मिल जाएगा ये बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे हो कि ये लास्ट डेट 20/7/2019 दी हुई है, और संशोधन मतलब कि करेक्शन करने की लास्ट डेट 27 दी हुई है। ठीक है, दैट मीन्स कि ये बिल्कुल ऑथेंटिकेटेड है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक चीज मैं आपको सबसे पहले तो बात कर लेते हैं सैलरी की। तो यहाँ पर एक चीज आप और देख लो, सैलरी आपकी होगी, यहाँ पर पे बैंड होगा 5200 से लेकर 20,200 तक, और ग्रेड पे बनेगा 2000। तो 2000 ग्रेड पे के हिसाब से करीब ये जो आपकी पहली सैलरी है, ये इसमें आपकी सैलरी बनेगी जाकर इस टाइम पर 30,000 के आसपास आपकी सैलरी बनेगी जाकर। ठीक है, जो कि एक ठीक ठाक सैलरी है अपने स्टेट में होने के बाद। ओके, अब यहाँ पर जरा देख लेते हैं रिक्रूटमेंट की। देखो, जब गाइस यहाँ पर रिक्रूटमेंट होते हैं तो एसएससी की ही तरह यहाँ पर भी होता है। यहाँ पर आप देख रहे हो अलग अलग डिपार्टमेंट्स की इन्होंने वैकेंसीज यहाँ पर बताई हुई है। जैसे कि 88 वैकेंसीज हैं आपकी परिवहन डिपार्टमेंट में। इसके बाद आयुक्त मुख्यालय में 1 वैकेंसी है, कमिश्नर ऑफिस में 17 वैकेंसी है, अल्पसंख्यक कल्याण ऑफिस में 33 वैकेंसीज हैं, मुद्रण और लेखन ऑफिस में 39, मत्स्य वाले ऑफिस में 5 वैकेंसीज, ऐसे करके और भी कई सारी वैकेंसीज है। ठीक है, जो कि ये 1186 वैकेंसीज है। अब देखो गाइस, यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या ध्यान रखना है, रिटर्न आप कैसे रिटर्न की तैयारी करोगे। यहाँ पर रिटर्न 100 मार्क्स का आता है। ठीक है, 100 क्वेश्चन का 25, 25, 25 और 25। ठीक है, ये 25 आपके यहाँ पर 25 आपका यहाँ पर मैथ्स आएगी, 25 आपकी यहाँ पर जीएस आएगी, 25 यहाँ पर आपकी रीजनिंग आएगी, और 25 यहाँ पर आपकी इंग्लिश और हिंदी। ठीक है, इंग्लिश और हिंदी के लिए आप तैयार रहो। इसमें से कोई एक एग्जाम आपको देना होता है, हिंदी या इंग्लिश का। ठीक है, अब अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स यहाँ पर बहुत ही आसान आती है, एलजेब्रा से आपका काम चल जाएगा। एलजेब्रा बहुत ही अच्छे से आपको प्रिपेयर करनी है, मतलब कि यहाँ पर बैंकिंग वाली मैथ आपको लेकर चलना है। लेकिन हाँ, इतना भी ऊपर नहीं जाना है, बैंकिंग वाला डीआई आपको प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, सिंपल एलजेब्रा आप तैयार करिए कैलकुलेशन के साथ। प्रॉफिट एंड लॉस एंड बोट एंड स्ट्रीम वाले ये जितने भी क्वेश्चन है सिंपल वाले, इन सभी क्वेश्चंस को करोगे आप, इसी तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब अगर जीएस की बात करें तो मेन यहाँ पर जीएस का ही खेल होगा, क्योंकि रीजनिंग एसएससी से भी लोअर लेवल की आती है। जैसे कि आरआरबी, आपकी आरआरबी एनटीपीसी या आरआरबी ग्रुप डी में रीजनिंग देखने को मिलती है, बस उसी तरीके की लोअर लेवल की रीजनिंग देखने को मिलती है। बात आकर यहाँ पर फट जाती है जीएस में। तो जीएस में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है,
आपको यूपी कल्चर थोड़ा सा ठीक से पढ़कर जाना है। यूपी कल्चर का मतलब यूपी के डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में, कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, किस डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन ज्यादा है, किस डिस्ट्रिक्ट में फर्टिलिटी ज्यादा है जमीन में, कौन सी फसल की ज्यादा पैदावार होती है यूपी में, ठीक है, यूपी के डांसेस कौन कौन से हैं, यूपी में कौन कौन से फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, ये सारे आपको यूपी कल्चर पढ़ के जाना है बहुत अच्छे से। दूसरी चीज, करंट अफेयर आप जरूर पढ़ के जाओगे, कम से कम 6 महीने के करंट अफेयर पढ़ के जाओगे। ओके, 4 से 5 क्वेश्चन यहाँ पर करंट अफेयर के आने की उम्मीद है। तीसरी चीज, यहाँ पर हिस्ट्री से भी 3 से 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हिस्ट्री भी आप पढ़कर जाओगे और पॉलिटी भी पढ़कर जाओगे। साइंस का वेटेज यहाँ पर बहुत कम देखने को मिलता है, उसकी जगह यहाँ पर यूपी कल्चर देखने को मिलता है, ठीक है। तो साइंस की जगह अगर आप साइंस यहाँ पर नहीं भी करते हो तो यूपी कल्चर से आपका काम चल जाएगा, लेकिन यूपी कल्चर आपको जरूर पढ़ के जाना। तो ये तो बात हो गई जीएस की, आराम से आपकी जीएस निकल जाएगी। इसके बाद बात आ जाती है इंग्लिश या हिंदी की। आप जिसमें भी कॉन्फिडेंट हो उसमें आप एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। तो ये तो बात हो गई रिटन की, बहुत ही सिंपल सा एग्जाम आता है, इसीलिए यहाँ पर मेरिट हाई जाती है, ठीक है। बहुत ज्यादा लोग यहाँ पर क्वालिफाई करते हैं, लेकिन जो मेन फिल्टरेशन आपका यहाँ पर होता है, ये मेन फिल्टरेशन जाकर कहाँ पर होगा, टाइपिंग में होगा, जिसको टंकण परीक्षण बोलते हैं। अब यहाँ पर कई लोगों के माइंड में एक क्वेरी रहती है, ये क्वेरी ये रहती है कि सर हिंदी में टाइपिंग करेंगे या इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे। देखो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है उसको समझने की कोशिश करो। यहाँ पर लिखा हुआ है हिंदी और अंग्रेजी टंकण में, और का मतलब समझना है एंड, हिंदी और इंग्लिश आपको दोनों में टाइपिंग करनी होगी। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, क्रमशः 25 वर्ड पर मिनट और 30 वर्ड पर मिनट का न्यूनतम गति होना चाहिए। मतलब कि 25 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी में स्पीड होनी चाहिए कम से कम, और इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। देखो गाइस, ये जो वैकेंसी है इसमें मेन खेल सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग का है। अगर इस वैकेंसी को आप निकालना चाहते हो, यहाँ पर अगर आप नौकरी लेना चाहते हो, तो आज से और अभी से, जब से आप रिटन की तैयारी कर रहे हो तभी से डेली 2 आवर आपको टाइपिंग करनी है। 1 घंटे आपको सुबह टाइपिंग करनी है और 1 घंटे आपको शाम को टाइपिंग करनी है, तब जाकर ये एग्जाम निकलेगा। क्योंकि जिस दिन रिटन का रिजल्ट आता है उसके सिर्फ और सिर्फ 1 महीने बाद ही आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। तो 1 महीने में आप 25 वर्ड हिंदी में और इंग्लिश में 30 वर्ड नहीं स्पीड ला सकते। और एक टारगेट आपको और लेकर जाना है, 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में बोला है, तो आप ये मान के चलो कि 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपको यहां से लेकर जानी है हिंदी में, और इंग्लिश में आपको 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड लेकर जानी है, तब जाकर वहां पर आप इस स्पीड को मैच कर पाओगे। ओके, तो आपको ध्यान रखना है, टाइपिंग को बाद के लिए आपको नहीं छोड़ना है, टाइपिंग आज से और अभी से आपको बिल्कुल स्टार्ट कर देनी है, ठीक है, तभी ये एग्जाम निकलेगा। बस इतना सा आपको बोलना था, बाकी एग्जाम बहुत ही इजी होता है, सिंपली मैंने 2 बार निकाल लिया था टाइपिंग के बल पे। ओके, तो आप भी इसको निकाल लोगे बहुत आराम से, मेरी विशेष आपके साथ है, आराम से पढ़िए। कोई भी अगर क्रैश कोर्सेज की जरूरत है तो आप मुझे अन अकेडमी पर फॉलो कर सकते हैं, और साथ ही आपको बता दूं अन अकेडमी पर अगस्त फर्स्ट वीक से एक बैच स्टार्ट हो रहा है 2019 एस्पिरेंट्स के लिए, एसएससी के लिए। ये बैच खत्म होगा जाकर दिसंबर लास्ट वीक में। तो यहाँ पर मल्टीपल एडुकेटर्स पढ़ाएंगे आपको, यहाँ पर इंग्लिश भी आपको पढ़ाई जाएगी, मैथ्स की भी क्लासेस होंगी, जीएस की क्लासेस होंगी और रीजनिंग की भी क्लासेस होंगी। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं इस कोर्स को, तो आप अन अकेडमी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये है मेरा रेफरल कोड varun.avasthi90s-8150, इसका यूज करके 10% का डिस्काउंट वहां पर आपको मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, बाय बाय, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।